Samsung top loading washing machine, model number WA82VAL. Problem, power दबाओ, spin दबाओ, start दबाओ. ड्रेन मोटर ऑपरेट हो चुका है. प्रॉब्लम इसका चेक करना पड़ेगा, गियरबॉक्स या तो मोटर. बेल्ट निकाल, मोटर का बेल्ट निकालना. मंद कर पहले. अभी हम मशीन को सुला रहे हैं चेक करने के लिए. तो बेल्ट निकाल तब मालूम पड़ेगा. हमने अभी बेल्ट निकाल दिया है ताकि चेक करने के लिए. हाँ ले क्यों? क्या किसका? बस हो गया उतना, जितना तो उतना बस हो गया. जितना तो उतना बस हो गया. जब YouTube से पैसा आएगा तभी नया मोबाइल लेने का, तो लेने के नहीं. हाँ अभी जो है उसमें काम चलाने का. जब पैसा आएगा YouTube से तब डालने का, तब तक ऐसे चलाते रहने का. डायरेक्ट 9 से 7 बजेगा ना. पकड़ ऐसे पकड़, सुला मत. आई बेल्ट लगाएंगे. बेल्ट का मोटर का आवाज इसका. एक मिनट रुकना. तो गियरबॉक्स क्यों लोड नहीं ले रहा है? गियरबॉक्स क्यों लोड ले रहे? उधर कभी रख मशीन. घूम क्यों ले रहा है गियरबॉक्स? स्पिनिंग के टाइम घूमना चाहिए ना. तो ये तो खींच दिया, तो फिर लॉक दबाने का मतलब क्या? अभी लोड तो लेना चाहिए ना. गियरबॉक्स भी खराब है. पहले मोटर डाल के चेक करो. मोटर डाल के चला तो ठीक है, नहीं फिर गियरबॉक्स भी चेंज करना पड़ेगा. दोनों खराब है इसका. ये घूम ही नहीं रहा है. पहले मोटर डाल के चेक कर मोटर, उसके बाद हमने इसका मोटर चेंज किया. मोटर का प्रॉब्लम था इसका, इसकी वजह से हैमिंग कर रहा था.
अभी स्पिन हो रहा है प्रॉपरली। इसका मोटर जो हमने चेंज किया इस वक्त, और स्पिन प्रॉपरली हो रहा है। इसका स्टेप बाय स्टेप, पहला कैपेसिटर, इसके बाद मोटर, उसके बाद लास्ट में गियर बॉक्स। हमने कैपेसिटर भी चेंज करके देखा, फिर भी नहीं हो रहा था, फिर हमने मोटर चेंज किया, ये हो चुका है।